तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं टीवीएस की स्पोर्ट बाइक, और इस बाइक के इंजन में एक बहुत ही बड़ी कंप्लेंट निकल कर सामने आई है। इस इंजन से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आ रही है। इसका मैग्नेट कॉइल चेंज किया गया है। इस बाइक में एक कंप्लेंट शुरू से आता है, जैसे कि मैग्नेट कॉइल के अंदर जो सेल्फ वन वे लगा हुआ होता है उसमें 3-4 ऐसे एलन की बोल्ट होता है, और वो चलते चलते जो है धीरे धीरे वो लूज होता है, और लूज होते होते जो है वो बोल्ट एक आर्मेचर कॉइल से टकराने लगता है, और आर्मेचर कॉइल एक दिन ख़राब हो जाती है और करंट गायब हो जाता है। इसी तरीके से रास्ते में चलते हुए इस तरह का दिक्कत हुआ इस बाइक में, तो इसका आर्मेचर कॉइल चेंज किया गया है। और जब से चेंज किया है इन्होंने, तो तब से ही इसका जो इंजन है वो आवाज़ करने लगी है। तो सबसे पहले मैं आपको इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ, कैसा आवाज़ है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में, और ये आवाज़ सही कैसे होगी। जहाँ तक मुझे पता है कि ये आवाज़ मैग्नेट कॉइल के साइड से ही आ रहा है, तो देखते हैं इस वीडियो में कि कैसे ये सही होगा। आवाज़ आप ज़रा सुन लीजिए। थोड़ा सा चरचहाट जैसे आवाज़ होता है, जैसे कि हम अगर प्लग का तार खोल और बॉडी टच करेंगे, जैसे कि चिंगारी वाला आवाज़ होता है, इसी तरीके से इस बाइक में आवाज़ आ रही है। तो देखते हैं इस कॉइल पेट को खोल कर सही कैसे करना है। चलो आज की इस वीडियो में आपको बताते हैं। आप भी मेरे चैनल में पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने आर्मेचर कॉइल कवर को मैंने खोल दिया, और मैं जहाँ तक देख रहा हूँ कि इसे जब रिप्लेस किया गया है तो वो एक पत्ती होता है वो नहीं लगाया इसमें। ये पत्ती होता है, वायरिंग को नीचे दबाने का काम करता है, और साथ ही इसका जो पिकअप कॉइल होता है वो सही सेंटर पे भी पहुंचता है। तो ये नहीं लगाया, इसके नीचे लगता है, पिकअप कॉइल के नीचे। तो जहाँ तक मैं देख रहा हूँ थोड़ा बहुत पिकअप कॉइल जो है स्क्रैच इसके ऊपर नज़र आता है, तो मुझे लगता है कि पिकअप कॉइल मैग्नेट से टच कर रहा है। ठीक है, तो इसे मैं लगाता हूँ। खोलो। स्क्रू भी जो है काफ़ी बेकार कर दिया गया है इसको, तो इसे भी हम चेंज करेंगे। ये इस स्क्रू को हमें लगाना है, शायद ये लग जाएगी। 8 नंबर का गुना होता है इसका। तो ये देखिए, ये कैसा लगेगा आपको बता दें। ये जो है आपको नीचे इस तरीके से देना होगा। ठीक है, इस तरीके से आपको लगाना होगा। वो जो तार है नीचे दबा हुआ रहता है इनसे, और कुछ एक वाशर का भी काम करता है। हाँ सही है। अरे हूँ मन तो ये जो पिकअप कॉइल है इस मैग्नेट से यहाँ से टकराता है इसमें। थोड़ा ये भी आपको देख लेना है कि कहीं मतलब चोट वोट लग के ऊपर कुछ उभरा हुआ पार्ट तो नहीं हो गया है, ये देख लेना है आपको। चलो इसे लगा के फिर हम चेक करते हैं। इसके साथ ही अगर पैकिंग फट गया है इसका, तो वो भी आपको लगाना ज़रूरी है। तो ये मैंने लगा दिया, नया पैकिंग हमने इसमें लगा दिया। चलो लगाकर अभी स्टार्ट करके देखते हैं। तो अब आप आवाज़ इसका सुन सकते हैं। देखिए बाइक अभी स्टार्ट है।